गर्मियों में घर को कूल और कंफर्टेबल रखना बहुत जरूरी है। आज हम एक शानदार सीलिंग फैन के बारे में बात करेंगे। इसका बेहतरीन डिजाइन और दमदार परफॉर्मेंस आपके घर के लिए एकदम परफेक्ट है। ये इक्विपमेंट आपको बेहतरीन कूलिंग और शानदार एक्सपीरियंस देता है। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। हाई स्पीड मोटर एंड सुपीरियर एयर डिलीवरी। ये सीलिंग फैन आपके घर के बड़े कमरों जैसे लिविंग रूम या डाइनिंग एरिया के लिए बिल्कुल परफेक्ट चॉइस है। इसकी 1200 mm की ब्लेड्स पूरे कमरे में शानदार हवा फैलाती है। इसके अंदर एक बहुत ही पावरफुल मोटर लगी है जो 380 RPM की हाई स्पीड पर चलती है। इस मोटर में डबल बॉल बेरिंग का यूज हुआ है जिससे इसकी लाइफ बढ़ती है और ये बिना किसी प्रॉब्लम के स्मूथ ऑपरेशन देती है। इसकी 210 cm की सुपीरियर एयर डिलीवरी कमरे के हर कोने में बेहतरीन कूलिंग और हवा का फ्लो लगातार बनाए रखती है। प्रीमियम सरफेस फिनिश एंड कलर वेरिएंट्स। परफॉर्मेंस के साथ साथ इस फैन का डिजाइन भी बहुत ही मॉडर्न है। इसकी बॉडी पर एक प्रीमियम लॉन्ग लास्टिंग सरफेस फिनिश का यूज किया गया है जो इसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ाता है और यह सालों साल एकदम नया जैसा दिखता है। ये मजबूत एल्यूमिनियम मटेरियल से बना है। आपके घर के इंटीरियर के हिसाब से ये 3 शानदार कलर वेरिएंट्स में अवेलेबल है, स्मोक्ड ब्राउन, व्हाइट और गिल्डेड बेज। आप आसानी से अपनी पसंद का कलर चुनकर अपने कमरे को एक प्रीमियम और अट्रैक्टिव लुक दे सकते हैं। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।